तो ऊपर पहुंच गया फाइनली। अभी यही काम आएगी। चलो Atreus, I can help? together now. हाँ हाँ ओके। ये ले, ये फेंक दिया दोनों ने मिलके, ऊपर चढ़ गए और ये फेंक दिए। We did it! We're free! We are going to get out of here. Grace me, Father. It is time to end this. Yes, my son. ओह ज़ीउस की। No, It's that voice again. You know what that ये is? पूछ रहे हैं अट्रेयस की आवाज किसकी। no. झूठ बोल रहे हैं क्राटोस यार, ऐसे कैसे नहीं पता तुम्हारे फादर की आवाज। Hold on. अरे मारना क्राटोस। ले अच्छा यहाँ से गोले मार रहे हैं। अरे हट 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 हट। आहा, कैसा मजा आ रहा है। सारी तू भी तो मार अट्रेयस, तेरे पास भी तो रूबल है ना। रुक जाओ, स्पार्टा चलानी पड़ेगी। Harpoon, I will free us. अट्रेयस मार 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 इसको मार। बीच में चीरने का भी आ गया। हाँ विक्रम वेताल को मार। अरे जल्दी जल्दी ले ली, ये विक्रम वेताल ने मार देगा। अरे यार ये विक्रम वेताल, एक तो वैसी हेल्थ कम। चलो फिर चिंता नहीं करते, वहीं से आया। हार्पून भी आ गया। ये इसे भी गिराना पड़ेगा पहले तो। Harpoon, I will free us. पहले ये हार्पून तो हटे यार इनका। तू भी मार अट्रेयस, तू भी मारता जा। आग बुझाने चले, आग बुझेगी तो हमारी। हट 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 फ्री हो। अट्रेयस तू मार, हेल्प पड़ी रहने देता हूँ, हटा सकते हैं। और कुछ अच्छा तू बस ठीक है करेगा। बस हम फुल हेल्थ में, पिछली बार तो हेल्थ कम थी तो गलती से मार। चलो हार्पून से फ्री कराओ ना। हार्पून का ये ले, एक और फ्री हो गए। Ed, how long before we reach the temple? Yeah, it's freezing. As long as we maintain this speed and those fires don't go out, we should ओके be there ओके। in no time, lad. पूछ रहे हैं क्राटोस की कितना और समय लग सकता है अपन को टेंपल पहुंचने।
अच्छा तू उधर से नीचे नीचे अच्छा आगे बढ़ाएगा बस हट रहे तू मार इसको क्या झुंड के झुंड आ गए यार लो कोड़े खाओ कोड़े खाओ ले कोड़े खाओ लगता है पार्टी चलानी पड़ेगी भाई बहुत सारे झुंड का झुंड है जल्दी मार जल्दी मार आते जाओ सबको मारेंगे क्राटोस तक अरे ये आगे जब तक है अपन इनने आगे बुझा दिया अट्रेयस इनको देख तो उधर तरफ की आग बुझा दी रुको आग आग जलाने दो यहाँ की तो जल रही है रुको हार्पून भी आ गया और रुको दूसरी तरफ की फायर जला के आऊं यार इनने बुझा दी पूरी आग सड़ी सी चुड़ैल तू कहाँ गा रही है आग जला दी हार्पून गिरा दो आट्रेयस मारता ये वाला हार्पून भी गिराना होगा हार्पून गिर जा तेरी बटोरा बटोरी कर ले अब फिर फंस गए क्या How's the fire staying lit? Could you believe magic? Or those blades?
कहीं से फंस गए होंगे अब हम। बढ़िया है यार, ये लोगों का हिसाब बढ़िया लगा। तो गंदी आवाज। हाँ मैं दूर हूँ, इसका दूर में चलता ही नहीं इसका। ले अच्छा, उधर से हम आग रोक रहे हैं। हट हटो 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 ना, आग जलने दो। जब रेडी हो जाए बता देना। हाँ हाँ हाँ। अरे वाह यार कुंडरू, तुम्हारी तो पूरी सेना आई है। कुंडरू की सेना को देखो। तुमको क्या लग रहा है मुझे इधर आने की जरूरत भी है? अरे मारते जा। ओह और हार्पून आ रहे। The boat's been harpooned. आजा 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 यार जॉली। अरे मारते यार इसको। हार्पून से बड़ा तो हार्पून ये है। रुक, आजा मेरे किंग कॉन्ग, उस पे चढ़ के मारूं। थोड़ी हेल्प कर। आजा। But we need to lose that harpoon. हार्पून तो हम मार देंगे, तो उसकी चिंता मत कर। हाँ मिनट, थैंक यू यार मिनट। तू क्या कर लेगा गोले बनाने वाले? भाग, रुक उधर से आग जलाने दे। आग जलाना जरूरी। हाँ मैं हार्पून वार्पून तो सब उठा लूंगा, थोड़ी बटरा बटरी कर लूँ, जरूरी चीजें है ना। हार्पून गिराना है तो चलो हार्पून गिराना। एकदम क्रेटोस, सर्वशक्तिमान क्रेटोस फेंक दिया। टिया टेम्पल भी पास में दिख रहा है वो। Look around at what you have done. अब पूरी शिप जल जाएगी शायद। अरे ज़्यूस दिख रहा है। अरे क्रेटोस भी पुराने वाले, ये ज़्यूस को मारते थे जब ये भाई ऐसे दिखे थे, ज़्यूस को मार रहे। वाह, तो बेटे ने देख लिया। ये देख कितने खतरनाक गॉड को मारा है। फाइटिंग हो रही अच्छी तरह। ये तो मूवी सीन चल रहा है अभी। चलो चलिए चलिए। There's no time. Look. ओह गिरे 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 गिरे। ओ पूरा शिप में आग लग गई। I have a plan. हाँ क्या प्लान है आपका? ट्रेस
क्यों दबा दे रहा है ऐसे ही, तेरे को पता है कहीं ऐसे ही टुक्का गए थे। That was your plan? You're both cracked. यह बहुत क्रैक। You're leaving this realm. Now. As long as we didn't wreck our way back. अरे भाई तेरे को आज पता चला दोनों क्रैक हैं। खुल जा सिंपल। ये ले एक और रास्ता मिल गया This is Odin's. I'd recognize his atrocious taste anywhere. चलो अब थोड़ी देर जा रहा है, यहाँ पे चैन मिली। बाढ़ आ गई थी पूरी फुंडरुओं की। Look at that! It's the missing panel about here. अच्छा Odin must have stolen it. But why? He always has his reasons. Might I have a look? अरे Wow, this is most unexpected. अच्छा Why? What does it mean? Haven't the foggiest. Isn't that unexpected? Head. Look, clearly that's Tyr. Traveling somehow. Perhaps अच्छा magic. टिया ट्रैवल करा करते थे। What's that to do with the ये giants? उसी टाइम को बता रहा है। To it. I'm afraid मिमिर that जो is है none too बता रहे हैं। What are those runes in the corners? Not runes. Symbols from different lands. They mean War. aye. How do you... This one I know too well. अच्छा Oh. अब चलें क्या यहाँ से? चलो चलो। His eyes. They are jewels. Like yours. No doubt signifying the gift of sight the giants granted us. Give me a closer look. Interesting. मिमिर एक आंख से पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ कुछ है यहाँ पे भी। Very interesting. What is that? Secret plans concealed by Tyr so none could access but him. And ओके those few others the giants trusted. And right under Odin's nose. Oh, I did ओडिन promise I'd get सोचते you थे to कि वो Jotunheim. जायंट का साथ दे What do रहे you हैं। mean, Head? You said we were out of options. Don't you see, brother? Odin never gave up hope, and neither should we. He knew there was a clue in here. ये but वही we are the कहानी ones बता who रहे found जायंट्स it. और ओडिन These वाली। plans offer a key to some chamber कुछ Tyr's जरूरी kept बातें hidden. बताते हुए। I don't know where it's leading or what we'll find, but it's a path. मिमिर जो है वही बारे में बात करते। I suggest we ask a dwarf. चलो की That ढूंढनी symbol हो। on the temple door. It's a bunch of runes together. Peace, unity, कंप्लीटेड। other things अब too. नया ऑब्जेक्टिव Tyr's क्या? own design. He made this door रेलिंग himself. ट्रैवल बैक टू मिडगार्ड। realm travel back to Midgard. Boy. Before. When you saw. I didn't see anything. You did not see me with someone. An old man. What old man? झूठ बोल रहा है। ट्रेसन ने देखी पूरी बात। Can we क्यों go? बोल रहे हैं? वही Yes. पूछ रहे हैं। Very well. चलो दोनों एक दूसरे सीक्रेट रख रहे हैं। अब हमको क्या आ Right, रहा है? let's get back to Midgard and see about making that key. Where's that dwarf? ओके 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 मिडगार्ड पे चलते हैं। देखते हैं वो की के बारे में क्या बताते हैं। मिमिर जो बोलेंगे अपन तो वैसा वैसा करना है। मिडगार्ड मेरे ख्याल से सेंटर में है ना? और क्या मिडगार्ड तो जा सकते हैं। हम एक और रेल में ट्रेवल कर सकते हैं। क्या वहाँ पहाड़ पे? Why did you not tell us Balder is the son of Freya? He is! It's shocking Yeah, every well, time I I mean- hear it. Obviously, I know it. When I think about Balder and Freya,
The mayor? Yes, lad. हम्म How's that, brother? Ed, tell me Balder's vulnerability. Balder is blessed with invulnerability to all threats, physical Acha. or magical. Wait, what is happening? He is bewitched not to speak of what he knows. I am? I am! Oh, that's it precisely. I wonder how long that's been so. Since उसी she had बारे my में head पूछ at रहा her है mercy. बाल्डर की When I बल्ले figured out Balder's शो weakness. टीयर Oh, क्लैन yeah. Yes, lad. You just said you figured out Baldur's weakness. ब्रॉक होगा है ना Did ब्रॉक I? को बताना है कुछ But Balder is blessed with invulnerability to all threats, physical or magical. Enough. This means there is a way. If he troubles us again, we will find it. यहाँ पे है क्या कि बाहर ही मिलेंगे ब्रॉक को बाहर ही मिलती थी जहाँ तक है मुझे ये देखो वहाँ आग लग रही कुछ हम अपग्रेड भी करा लेंगे कहाँ का ब्रॉक Can you make it? की के बारे में बताइए Is it a weapon? Armor? Or likewise an instrument of war, of which I'm a master at shaping? No? Then forget it. Even if I wanted to make such an insignificant gewgaw, I'm liable to chink my tools working on something so delicate and ladylike. Then shingle it. Cut and weld the item with scap slag. Keep the layers thin. Alternate the overlay. Okay, smart guy. अरे, And where do you propose to find a lump of quality scap slag? Last time I saw one, I could still get rigid down south. ये भाई की के बारे में जानकारी करा Shut your mouth. Is that... Where did you... I had to get my hands dirty. Well, don't just stand there. Let's do this. What? अच्छा You're fine with working on something that's not a weapon? Oh, hell, why not? वाई नॉट की बना के देंगे क्या हमको ये I can चलो grow देखो too. ब्रॉक सेंडरी के दिमाग से अब की बना के देंगे Boss, या fine. हमको Keep your wrists loose. No, you keep your wrist loose. Yeah, I need more heat here. Coming up. You gonna गर्मी cover और that steel चाहिए longer? अच्छा Need to. I कभी tried to कभार ही twitch it with मिलते हैं rock. ब्रॉक और सेंडरी See? How inventive. And sanitary. You clever little beaver. Never too late to learn a new trick, is it? No, it's not. There. Here it is. Nope. Don't forget this. ये क्या बोले तो फायर है ना ओ ये हमको चाबी बना के दे रहे हैं दोनों ब्रॉक और सेंडरी देखा बच्चे बदतमीजी कर रहा था इनसे No, quit your grin. बीच में Downright unsettling. तेरे को काम में वही आ रहे It's हैं just nice to see you together. हम्म Now the rune on your brain looks different. Impressive. Reforging something what broke. I knew it. You two love each other. Oh, cut it out, princess. You're gonna get me old. I like the new one better. Don't you? We have work to do. चलो चले बहुत अच्छे काम हो गया नाउ वी आर गोइंग मिला लो हाथ छोड़ो You need that alchemist for sometimes showing up to you. लोकेट दिया If you're smart, just leave it. सीक्रेट टीयर का डोर ढूंढो रुक यार अपग्रेड ही कर दे मैं तेरे पास आया हूँ चेस्ट अपग्रेड करा लूँ चलो अब आरटीएस भी कम बदतमीज हो गया उसका भी आर्मर अपग्रेड कर Word, kid. ये वाला कर देते Like us. That's natural. हाँ ये वाला लेजेंडरी करा दिया तेरे को अब तू भी लेजेंडरी हो गई नहीं ये अच्छा लेजेंडरी आर्मर हो गया Anything else for you? या मेरे को एक काम कर
वेट फॉर्मेल तो हो नहीं रहा। रुको, लेवाइथम एक्स के लिए रिसोर्सेस नहीं है, नहीं तो और स्ट्रेंथ बढ़ जाती। और ब्लेड ऑफ चॉइस सारे है तो चलो और अपग्रेड करा ले रहे। Receiving into those. ब्लेड ऑफ चाउस अपग्रेड। और What can I get you, you little fart? चलो और What'd you forget? अब इसके लिए रिसोर्सेस नहीं, नहीं तो लाइट यूनिक अटैक भी एनहांसमेंट भी अभी कुछ नहीं होगी। और ये वेस्ट आर्मर एक्स फॉर्मेल लग तो रहा है बाल्डर से लड़ाई होगी, इसलिए लेवाइथम टेल्समैन चलो यही सही है। 5 लेवल का डिफेंस। वेस्ट आर्मर कुछ नया है क्या? नहीं है क्या? ये सब देख लेता हूँ। ब्लेड्स फॉर्मेल भी नहीं है अभी। अरे है तो ये डेडली ग्रिप कर। रिसोर्सेस नहीं है, नहीं तो ये सब भी हम क्राफ्ट करा लेते। इनके पास क्या जरूरी हो गया? बाल्डर कभी भी आ सकता है। टेल्समैन ब्लेड फॉर्मेल चलो हो गया हमारा काम। Always a pleasure. Now fuck right off. आजू बाजू में डोर बोर है क्या? Now we just need to figure out how to get this. अरे यहीं आजू बाजू में होगा, Simple. यहीं आजू बाजू में होना चाहिए मेरे ख्याल से। नो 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 नो, ढूंढते हैं सीक्रेट दरवाजे को। टीयर का सीक्रेट दरवाजा मिलेगा ना तो फिर हम क्या कहते हैं बढ़िया रहेगा। वाह यही है ना, इधर तरफ जाना है। रुको इधर तरफ में होगा। नहीं यार यहाँ तो डिस्टेंस बढ़ रहा है। टीयर का सीक्रेट दरवाजा यहाँ से तो आगे जाने का है ही नहीं, आगे ही है। रुको इसको कहीं से घुमा के खोलना पड़ेगा। इसको खोलने का दे रहा है क्या? ये ट्रेन थोड़ी सी खींचनी पड़ेगी। रुको यहीं कहीं आसपास होना चाहिए है ना? ये डिस्टेंस कम हो रहा है ना? ये मिल गया। Tears rune. This is it. अच्छा ये इसके बिना ये खुलता ही नहीं। चलो पाथ टू। We're inside. But what is this place? Your guess is as good as mine, little brother. घूमना है क्या?
टेस तेरे पास तीर है ना, वो वाले फ्रेया वाले तीर चला। उसके बाद हम जाके दो वैरायटी के तीर। The tree! We're underneath the road travel room. But why is the floor on the ceiling? Those realm doors seem to mirror the ones above. See something up there? Oh, ऊपर जाना। Tyr used the same magic to protect the Black Rune. The clue we seek may be inside. Huh. Right next to the earworm. Interesting. But can we reach it? Not from here. Oh, what's behind there? Well, one inner sanctum within another. Those tapestries. Looks like more giant art. Whatever Tyr did for them must have been big. वहाँ पे कुछ आवाजें आई, कुछ तो गड़बड़ हुई है वहाँ पे। ये यहाँ पे डिस्टेंस, आगे की तरफ चलो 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 चलो। यहाँ कहीं से हो सकता है कुछ डोर हो, मैजिक टूटने का कुछ मिले। आगे जाने में तो ये कम हो रहा नहीं रहा। हेलो, चलो बाहर से चले। वो वहां से कुछ जाने का, वहां से ही जाना पड़ेगा। वहां से जो दिखा ना गोला, गोला जो दिखा है, गोले से ही वहां जाना पड़ेगा। ऊपर नहीं चढ़ सकते क्या क्राटोस? अच्छा, यहाँ से खुला है मैजिकल दरवाजा। नहीं, ये नहीं फूटने वाले कुछ नहीं। Whoa, who are they? Boy, this is the room for Jotunheim. That's right. And look, we're on the other side of the door. The upside down door. What are you thinking? Stand back. Okay. टेम्पल ही पलट देते हैं। चलो, What's moving? Extraordinary.
The whole room is built on some kind of axle. There's chains on both sides. Without those... We can flip the temple. All Do right. what now? Uh-oh. Things are happening. ओहो, ये तो कोई आया। इसे लड़ने तो नहीं पड़ेगा, ये तो बहुत ही स्ट्रांग है। Okay. I don't think they're attacking. अच्छी बात है, अटैक नहीं कर रहे, बड़े डेंजर है। On the statues. I see them. It says void. Ominous. Go on. Read. Before the first, after the last. Nothing between. Shadows. If you mean to break those chains, I'm afraid you'll need to go see to it personally. वेपन में कुछ दिखा रहा है, ब्लेड ऑफ चेयर्स। चलो, आर्मर, ट्रेस का आर्मर, लेजेंडरी वाला लेते ना, ये ले। ब्लेड ऑफ चेयर्स। चलो, सब हो गए। ट्रेस का भी आया ही नहीं कुछ। लेवाइथम पूरी अपग्रेडेड, शील्ड। अरे यार, ये पत्थर फेंकने वाली भी लूंगा। चलो, बाद में एक्सपी आएगा जब अपन देखेंगे। चलिए दोस्तों, चैनल को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना, फिर मैं टेम्पल पलटा के आता हूँ।